ओम शांति। बाबा बोले, मीठे बच्चे, आत्मा रूपी दीपक में योग रूपी घृत डालो तो आत्मा शक्तिशाली हो जाएंगी। आत्मा रूपी बैटरी में पावर भरने का आधार क्या है? आत्मा रूपी बैटरी में पावर भरने के लिए बुद्धि योग का बल चाहिए। जब बुद्धि योग बल से सर्वशक्तिवान बाप को याद करेंगे तब बैटरी भरेगी। जब तक बैटरी में पावर नहीं तब तक ज्ञान की धारणा भी नहीं हो सकती। आत्मा में कंप्लीट रोशनी आने में टाइम तो लगता है, याद करते करते फुल रोशनी आ जाती है। गीता, रात के राही तक मत जाना। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना, गीत का अर्थ तो सुना कि तुम बच्चे अब दिन में जाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो। नई दुनिया में तो रोशनी ही रोशनी है, पुरानी दुनिया में अंधेरा ही अंधेरा है। ये है ब्रह्मा के घोर अंधेरी रात। तुम अब दिन में जा रहे हो। बाप बच्चों को कहते हैं, यह बुद्धि का योग लगाते लगाते थक नहीं जाना। जितना तुम योग लगाते हो उतना सोझा होता है। आत्मा रूपी देवी की ज्योत जो उझाई हुई है वह आती जाती है। उस बिजली में तो फट से करंट आ जाती है, परंतु आत्मा में कंप्लीट रोशनी आने में टाइम लगता है। अंत तक फुल आ जाएंगे। योग लगाते रहना है। मोटर की बैटरी भी सारी रात भरती रहती है, वैसे भी यह मोटर है। इनसे अब ग्रिट खत्म हो गया है और पावर कम हो गई है। बाबा को तो पावरफुल सर्वशक्तिमान कहा जाता है। इस बैटरी में सिवाय बुद्धि योग बल के पावर आ नहीं सकती। सर्वशक्तिवान बाप से ही योग लगाने से सारी बैटरी भरती है। बैटरी भरने के सिवाय नॉलेज भी धारण नहीं हो सकती। घड़ी घड़ी बाप कहते हैं, मुझे याद करो और वर्षा ले लो। मन मना भव, कितनी सहज बातें हैं। मनुष्य तो राम राम का जाप करते रहते हैं और चाहते हैं राम राज्य हो, परंतु ऐसे राम राम जपने से राम राज्य थोड़े ही होगा। ऐसा राम राज तो जन्म जन्मांतर बहुत करते आए। गंगा के कंठे पर बैठकर यह तो कोई को पता नहीं है, तो राम राज किसको कहा जाता है? जरूर राम ही राज्य बनाएंगे ना। उन्हों के बुद्धि में सीताराम वाला राज्य आ गया। अब उस राम राज्य में तो राम को ही आराम नहीं था। राम राजा की ही स्त्री चोरी हो गई तो पिंडा का क्या हाल होगा? यहाँ भी राजाओं की स्त्री कभी थोड़े ही चोरी होती है। ये लोग फिर राम सीता के लिए कह देते हैं। यह बड़ी समझने की बातें हैं। वास्तव में राम तो परमपिता परमात्मा को कहा जाता है। गाते भी है, तुम माता पिता। अब माता पिता कौन सा जिसके लिए यह गाते हैं? एक तो है लौकिक माता पिता, उनकी तो ये महिमा नहीं करेंगे। जरूर दूसरा कोई परम पिता है तो जरूर माता भी होनी चाहिए। तो गायन है परलौकिक माता पिता का। पूछते हैं हु इज क्रिएटर, तो जट कहेंगे गॉड फादर। सिद्ध है ना, माता पिता है।
इस समय ही दो माता पिता होते हैं। सत्युग में सिर्फ एक ही माता पिता होता है। लौकिक माता पिता भी होते हैं। यहाँ गाते हैं, तुम माता पिता हम बालक तेरे। इस समय हम बच्चों को बाप द्वारा सूख गनेरे मिल जाते हैं। फिर एक माता पिता हो जाता है। परलौकिक माता पिता द्वारा सत्य की प्रालब्ध भी सुख गनेरे मिलती है। उस माता पिता का ही गायन है। फिर भी ऐसे बाप को बच्चे याद करना भूल जाए। तुम बच्चों को तो सबको बाप का परिचय देना है कि बाबा आया है। सदा शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा कहते हैं, प्रजापिता का तो नाम बाला है। शिव बाबा, ब्रह्मा बाबा, लौकिक बाबा, वह परलौकिक परम पिता, वह फिर माता पिता कैसे बनते हैं? यह बड़ी गुह्य बातें हैं। कोई तो आते हैं पहले। यह पूछो कि परम पिता परमात्मा आपका क्या लगता है? प्रजापिता आपका क्या लगता है? जब अम्बा भी गुप्त है तो यह ब्रह्मा भी गुप्त। प्रजापिता ब्रह्मा है बड़ी माँ। लौकिक बाप का तो नाम रूप देश काल सब जानते हैं। अब तुम मानो परलौकिक माता पिता का नाम रूप देश काल ऑक्यूपेशन बताओ। मम्मा की भी ये बड़ी मम्मा द्वारा बच्चों को अडॉप्ट करते हैं तो माता पिता कंबाइंड हो जाते हैं। इनको माता पिता अथवा बाप दादा भी कहते हैं। किसको समझाने की बड़ी युक्तियां चाहिए। बड़े बोर्ड पर लिखना चाहिए। निराकार परम पिता परमात्मा को सब याद भी करते हैं, परंतु यह नहीं जानते तो वह माता पिता कैसे है। इतने भी मनुष्यों की बुद्धि नहीं चलती, क्योंकि बातें हैं बहुत विचित्र। जो बाप ही आकर सुनाते हैं। आत्मा कहती है ऊपर में पिता परमात्मा, वह भी है आत्मा, परंतु सुप्रीम है। सुप्रीम माना परम, परम धाम में रहने वाला। वो खुद तो जन्म मरण में नहीं आते। आकर के हम बच्चों को पतित जन्म मरण से छुड़ाते हैं, पावन जन्म मरण से नहीं छुड़ाते। पतित आत्मा को ही पावन आत्मा बनाते हैं। इसलिए उनको पतित पावन कहा जाता है। मनुष्य तो राम सीता का भी अर्थ नहीं समझते। वास्तव में सब भक्तियां सीताएं हैं। याद करती है एक साजन परमात्मा को। बाप कहते हैं बच्चे, इस समय सारी दुनिया में रावण राज है, सिर्फ लंका में नहीं। रावण को जलाते भी यहाँ है। लंका हिंदुस्तान में नहीं, वो तो बोधियों का खंड है। इस समय सारी दुनिया रावण के बंधन में है। सारी दुनिया में रावण का राज, आधा कल्प है राम राज, आधा कल्प है रावण राज। आधा कल्प दिन, आधा कल्प रात। यह सब बातें बुद्धि में रखने की है। इस समय तुम रावण पर विजय पा रहे हो। जो पूरी विजय पाएंगे वही मालिक बनेंगे। सत्ययुग में मंस बहुत थोड़े होंगे, लाखों के अंदाज में होंगे। जमुना के कंठे पर राजधानी होंगी, वहाँ कोई विकार होता ही नहीं। कहा ही जाता है संपूर्ण निर्विकारी। बच्चे भी योग बल से ही पैदा होते हैं। वहाँ रोना पीटना कुछ नहीं होता।
परंतु पहले यह बातें नहीं निकालनी है। पहली बात ही ये उठाओ कि निराकार परम पिता परमात्मा और हम आत्माएं सब परलोक से आती है। तो तुम्हारा परलौकिक परम पिता से क्या संबंध है? नंबर 1 बात है ये, पहले ये बाप का संबंध निकालो तो माँ को और ही वर्षे का संबंध निकलेगा। एक अलफ के भूलने से ही एक अलफ को भूलने से ही सब कुछ भूले हो। रावण ने पहले पहले अलफ से ही भुलाया है, फिर अलफ की मदद से रावण पर जीत पाते हैं। समझाने की पॉइंट्स तो बहुत है, प्रदर्शनी में मुख्य बात अलफ की समझानी है। अलफ की बात ही बेते आता है। अलफ को नहीं समझा तो कुछ नहीं समझेंगे। कितना भी बल माथा मारो, परम पिता परमात्मा तो पिता से वर्षा मिलता है, बाबा का वर्षा है, वर्षे के हकदार बन ही जाते हैं। त्रिमूर्ति पर समझाना कितना सहज है। ऊपर में बाप खड़ा है, नीचे लक्ष्मी नारायण वर्षा, ये विष्णु खड़ा है। बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो यह वर्षा पाएंगे। बच्चे कहते बाबा आप तो निराकार हो, आप कैसे वर्षा देंगे? बच्चे मैं इन ब्रह्मा द्वारा देता हूँ, जो आए उनको इस बात पर ही समझाओ। मूल बात ही त्रिमूर्ति की है। त्रिमूर्ति ब्रह्मा का तो कोई अर्थ ही नहीं, समझाना है। यह निराकार शिव बाबा, उनको ही ज्ञान का सागर कहा जाता है। फिर यह वर्षा है। अब बाप तो है शिव निराकार, फिर इन लक्ष्मी नारायण को वर्षा कैसे मिला, कहाँ से आया? तुम यहाँ अपने को विष्णु कुमार नहीं कहलाते हो, तुम तो हो ही ब्रह्मा कुमारी। ब्रह्मापुरी मनुष्यों की ही कही जाती है, खास जहाँ ब्रह्म रचते हैं, सिंध में भी ब्रह्मापुरी थी। यह किसने समझाया? शिव बाबा ने। सदा बाप दादा कंबाइंड कहना, कभी बाबा कभी दादा बोलेंगे, दोनों आत्माओं का मुख तो एक ही है। जब जिसको चाहे वह यूज करेंगे, बंधन तो रही है। तो पहले है ये बात कि ज्ञान सागर गीता का भगवान बाप है। वह कहते हैं यह ब्रह्मा विष्णु शंकर तो सूक्ष्म वतनवासी है, देवताएं। यह ब्रह्मा तो मनुष्य है, जब संपूर्ण बनेंगे तो देवता कहलाएंगे। यह तपस्या कर फिर देवता बनते हैं। इन ब्रह्मा कुमार कुमारियों को भगवान सिखलाते हैं। ब्रह्मा द्वारा चित्रों पर अच्छी रीत से समझाना है। समझानी बहुत सहज है। यह शिव बाबा, ये वर्षा, ये शिव तो निराकार है, इसलिए ब्रह्मा द्वारा वर्षा देते हैं। ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग की स्थापना जरूर अभी ही राजयोग सीखते हैं। यह बनने के लिए यह शिवपुरी, यह विष्णुपुरी है। अच्छा, मीठे मीठे सिकील दे बच्चों प्रेत, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। अब धारणा के लिए मुख्य सार।
अल्लाह की याद से रावण माया पर जीत पाते हैं। सबको अल्लाह का परिचय देना है। याद की यात्रा में थकना नहीं है। अपनी बैटरी को चार्ज करने के लिए सर्वशक्तिमान बाप को याद करना है। वरदान है, एक बाप की याद द्वारा एक रस स्थिति का अनुभव करने वाले सार स्वरूप भव। एक रस स्थिति में रहने की सहज विधि है एक की याद। एक बाबा दूसरा न कोई। जैसे बीज में सब कुछ समाया हुआ होता है, ऐसे बाप भी बीज है। यह एक की याद एक रस स्थिति बनाती है। जो एक सुखदाता ही बाप के याद में रहते हैं, उनके पास दुख की लहर कभी आ नहीं सकती। उन्हें स्वप्न भी सुख के, खुशी के, सेवा के और मिलन मनाने के आते हैं। अच्छा स्लोगन, श्रेष्ठ आशाओं का दीपक जगाने वाली ही सच्ची कुल दीपक है। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य। देखो, बहुत मनुष्य ऐसे समझते हैं थोड़ा सा पुरुषार्थ करने से हम भी वैकुंठ में तो आ जाएंगे, परंतु उन्हों को यह सोचना चाहिए कि परमात्मा बाप आया है तो कंप्लीट वर्षा लेने के लिए स्टूडेंट का काम है संपूर्ण पुरुषार्थ कर स्कॉलरशिप लेना। तो पहला नंबर लॉटरी क्यों न विन करे, वह विजय माला में परोया जाता है। बाकी 2 लड्डू पकड़ कर बैठे हैं। यहाँ का भी हद का सुख लूं और वहाँ भी वैकुंठ में कुछ न कुछ सुख ले लेंगे। ऐसे विचारवान को मध्यम और कनिष्ठ पुरुषार्थ कहेंगे, न कि सर्वोत्तम पुरुषार्थी। जब बाप देने में आनाकानी नहीं करता तो लेने वाले क्यों कराते हैं। तब गुरु नानक ने कहा, परमात्मा तो दाता है, समर्थ है, मगर आत्माओं को लेने की भी ताकत नहीं है। देंदा दे, लेंदा थक जाए। देने वाला देता है, लेने वाले थक जाते हैं। आपके दिल में आता होगा, हम क्यों न चाहेंगे कि हम भी यह पद पाए, परंतु देखो बाबा कितनी मेहनत करता है, फिर भी माया कितना विघ्न डालती है। क्यों? अब माया का राज समाप्त होने वाला है। अब माया ने सारा सार निकाल दिया है। तभी परमात्मा आते हैं जिसमें रस समाया हुआ है, जिससे सभी संबंध की रचना मिलती है। तभी त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव। आदि आदि ये महिमा उस परमात्मा की है, तो बलिहारी उसी समय की है जो ऐसा संबंध हुआ है। समझा? अच्छा, ओम शांति।